हेलो दोस्तों, मैं जिग्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। कुछ कामों से मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, मगर आज मैंने एप्पल डाला। बहुत सारे दिन डाला था, मगर मेरा बर्ड एप्पल नहीं खा रहे थे। आज मैंने डाला तो आप देख सकते हो तीनों बर्ड। एप्पल खाते हुए दिख रहे होंगे आपको, तीनों बर्ड। फ्रंट में एज पे है तो मटके में है। हाई एज दिए है मेरी फीमेल ने। वो फाइव फाइव एज मुझे सबसे फूल लग रहे हैं। आगे देखेंगे 2 3 से 4 दिन के बाद मैं फर्स्ट बेबी बाहर निकल जाएगा। संडे तक तो फर्स्ट बेबी बाहर निकल जाएगा। आप देख सकते हो अभी तीनों एप्पल खा रहे हैं। मैं फीमेल को खिलाने के लिए मटकी में गया हुआ है। मैं सिक्को भी डालता हूँ, एप्पल भी डालता हूँ, बनाना भी डालता हूँ। सब तीन वीक में एक बार दे देता हूँ। आज मैंने एप्पल डाला तो नेक्स्ट वीक में मैं सिक्को डाल दूँगा। इसके बाद वीक में मैं एप्पल डाल दूँगा। इससे फ्रूट्स की आदत हो जाएगी। रात के बाद हैप्पी रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। खेती में भी बाढ़ आ गई है। मैंने एज दिया तो मैं बहुत डिस्टर्ब नहीं करता हूँ, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया। बाद में मैं वीडियो बनाऊँगा। 6 से 5 दिन के बाद, संडे के बाद मैं डेली वीडियो बनाऊँगा क्या क्या प्रोसेस होती है बेबी की।
तीनों बार खाते हैं, वो भी खाता है। बस आपसे देखो